एक दिन राजू फावड़े से मिट्टी खोद रहा था कि अचानक फावड़ा उसके पैर में लग गया। चोट लगने से खून निकलने लगा। वहीं पास में चमेली काम कर रही थी। वो तुरंत कपड़े से घाव को बांधने लगी और रोने लगी। ध्यान कहाँ रहता है तुम्हारा, देखो कितना खून निकल रहा है। यह देखकर बाकी मजदूर हैरान रह गए कि राजू को चोट लगी तो चमेली इतनी परेशान क्यों है। राजू की आंखें भर आई थी। वे दोनों सबके सामने एक दूसरे के गले लग गए। राजू से लिपटकर चमेली रो रो कर सुनाने लगी, बरसों पहले मैंने माता पिता को खो दिया था। अब तुम मेरी ज़िंदगी में आए हो। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मेरे जीने का कोई मकसद नहीं रह जाएगा। ठेकेदार ने उस शाम दोनों को अपने केबिन में बुलाया और कहा, तुम दोनों की शादी मैं करा दूंगा। फिलहाल अभी एक साथ रहो। चमेली की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उस रात राजू हिम्मत करके चमेली के कमरे में गया। चमेली से जितना हो पाया था वह उतना सज संवर कर बैठी थी। राजू को अपने कमरे में देखकर चमेली शर्माते हुए बोली, रोटी सब्जी बनाई है, खा लो। राजू बोला, मुझे तुम्हारे प्यार की भूख है, मैं तुमसे प्यार करने आया हूँ। चमेली शर्माते हुए बोली, मैं आपको अपना सब कुछ मानती हूँ। मेरे जिस्म के हर हिस्से पर सिर्फ तुम्हारा हक है। आप मुझे कभी छोड़कर मत जाना, नहीं तो मैं एक पल भी जिंदा नहीं रह पाऊंगी। राजू ने कहा, हम दोनों को अब मौत ही अलग कर सकती है। इतना सुनकर चमेली राजू से गले लग गई और दोनों ने एक दूसरे को चूमा। नदी के किनारे बने एक छोटी सी झोपड़ी में चमेली की सिसकारियों की आवाज़ आने लगी। करीब आधा घंटा तक दोनों की काम वासना की आवाज़ें आती रहीं और जब दोनों थक गए तब वो दोनों अलग हो गए। उस दिन से चमेली राजू का खाना भी साथ में बनाने लगी। काम खत्म होने के बाद राजू बाजार से सब्जी राशन का सामान खरीद लाता था। धीरे धीरे समय बीतता गया। 10वीं तक पढ़ा राजू ठेकेदारी के सारे दांव पे जानने लगा था। अब चमेली मजदूरी नहीं करती थी, वह राजू के साथ साइट पर रहती थी और वह औरत मजदूर की देखभाल किया करती थी। एक बार सड़क का टेंडर राजू के नाम पर मिल गया। काम शुरू हो गया था कि अचानक उसके मालिक की सड़क हादसे में मौत हो गई थी। राजू को बहुत दुख हुआ। अब उसके ऊपर सारी जिम्मेदारियां आ गई थी। उसने समझदारी से उस सड़क का निर्माण किया और खूब सारा पैसा बचा लिया था। उसके बाद उसने अपना मकान खरीद लिया और चमेली से शादी करके वहीं रहने लगा।